नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके इस चैनल पर। मैं हूँ विक्की आनंद और आप देख रहे हैं अपना चैनल। दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं कि किस प्रकार से हम लोग डिजिटल सिग्नेचर को बिना कॉपी पेस्ट किए डिजिटल सिग्नेचर कर सकते हैं केवल क्लिक के माध्यम से। हमको केवल सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है और बस क्लिक बटन दबाते जाना है और डिजिटल सिग्नेचर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको भुइयाँ में जाना है और सामान्य लॉगिन करके आपको ये हमारा जो फर्स्ट दिखाई दे रहा है EDS सेटअप फर्स्ट डाउनलोड करने में क्लिक करेंगे। डाउनलोड करने में क्लिक करने के बाद हमारे ये दिखाई दे रहा है, इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो है इसको या तो ISO पावर ISO सॉफ्टवेयर के माध्यम से या फिर WinRAR ISO सॉफ्टवेयर के माध्यम से हम लोग इसको RAR को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। हमारा एक्सट्रैक्ट हो गया। एक्सट्रैक्ट करने के बाद हम लोग इसको सेटअप चलाएंगे। क्योंकि हमारा पहले सेटअप चला हुआ है इसलिए ये ओपन हो गया डायरेक्ट। सेटअप आप चला लेंगे, इसके बाद जो है इसको फिर से आपके पास ये सॉफ्टवेयर आ जाएगा। इसके बाद हम लोग इसको लॉग आउट कर देंगे। लॉग आउट करने के बाद हमारा जो डिजिटल सिग्नेचर का है उसको हम लोग लॉगिन करेंगे। यहाँ पर हमारा ये हम लोग इसमें कैप्चा डालते हैं। इसके बाद OTP प्राप्त करें में क्लिक करेंगे। हमारे पास OTP आ गया है। अब हम लोग इसमें OTP को एंटर करेंगे। कभी कभी OTP लेट से आता है। अब यहाँ पर हम लोग OTP डाल लेते हैं। इसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद हमको ये सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारा कौन सा फाइल चयन नहीं हुआ है। इसके लिए हम लोग सत्यापित खसरा में जाएंगे और खतौनी बनाने के लिए। इसके बाद हम लोग सेकेंड ऑप्शन है सत्यापित खसरा लिस्ट देखे में क्लिक करेंगे। इसके बाद ग्राम सेलेक्ट करेंगे और हम लोग खसरा नंबर को देख लेते हैं। फिर कॉपी कर लेते हैं। ये हमारा 447/13 है। इसके बाद हम लोग इसको बंद करते हैं। और अब यहाँ पर हम लोग सबसे लास्ट वाला में नया डिजिटल हस्ताक्षर में एक खसरा खतौनी बनाएं और डिजिटल हस्ताक्षर करें में क्लिक करेंगे। इसके बाद हम लोग ग्राम चुन लेंगे। ग्राम चुनने के बाद जो खसरा नंबर हमने कॉपी किया था उसको देख लेते हैं कौन सा खसरा नंबर है। ये 447/13 है। इसको हम लोग सर्च करते हैं। ये हमारा खसरा नंबर आ गया। अब हम लोग यहाँ पर इसमें PDF बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ करें में क्लिक करेंगे। इसके बाद उसको क्लिक करेंगे और PDF फाइल बनाएंगे। इसके बाद हमको ये डॉक्यूमेंट ID कॉपी नहीं करना है, जस्ट हम लोग को ओके कर देना है। इसके बाद हम लोग हमारे पास जो सॉफ्टवेयर खुला हुआ है इसमें हम लोग सर्विस को स्टार्ट कर देंगे। ये DSC सर्विस देखिए स्टार्ट हो चुका है। अब जो हम लोग P2 PDF साइन करें में क्लिक करेंगे। इसके बाद हम लोग डिजिटल साइन में क्लिक करेंगे और हमारे पास नीचे देखिएगा हमारा जो टास्क बार में इसमें आ जाता है। ये कभी सामने आता है कभी नहीं आता है, तो हम लोग इसमें क्लिक करेंगे। हमारे सामने आया। इसके बाद हम लोग सर्टिफिकेट सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। इसके बाद हम लोग इसमें कोड डालेंगे। ये हमारा डिजिटल हस्ताक्षर पूरा हो गया। इसके बाद हम लोग B1 को PDF साइन करेंगे, उसमें क्लिक करेंगे। अब इसके बाद हम लोग डिजिटल साइन में क्लिक करेंगे। हमारे पास फिर से नीचे टास्क बार में आया दिखाई दे रहा है आपको। फिर क्लिक करेंगे, ओके में क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार हमारा डिजिटल हस्ताक्षर पूरा हो जाता है।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइएगा, और इससे संबंधित कोई समस्या तो ही बता सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर चेक किया, यहाँ पर चेक करने के बाद ये पूरा डिजिटल हस्ताक्षर हो गया है। तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।